everyone. A very good morning to all of you. Welcome to this blog. पता है 7 बजे उठा हूँ, 12:30 बजे मैं सोया था, 12:30 तो हो ही गया था। 7 बज रहा है एकदम, 7 अभी नहीं बज रहा, 7 बजे उठा था, अभी तो 8 बज गया। कुछ बैठ के धंधा पानी करते रहते हैं। अब चलते थोड़ा सा किचन में डिस्ट्रैक्ट करके, फिर उसके बाद कैसे हैं आप लोग? तो फाइनली अब बज गया 10, खाना पीना सब वो हवा गया है एकदम, है ना। कर रहे थे वीडियो रिकॉर्ड वगैरह, कुछ तो होते ही रहता है। जीवन इसी का तो नाम है ना, एक ही जीवन है। पता नहीं मेरे दिमाग में सब बैठ के, सही बात भी है ना कि ये चीज़ फील करोगे ना, देखो फील करोगे तभी पता चलेगा, है ना। तो अगर कुछ मन में है ना अंदर करने का ना, कर डालो। उसके लिए सही समय अभी होता है जीवन में, कुछ भी करने का, है ना। नहीं तो बाद में ना पछताने के सिवा कुछ नहीं होता है। अभी से 20 साल बाद साला समय था, सब कुछ था, काश कर लिए होते। ज़िंदगी तो परेशानी तो साला जीवन भर है ना। जीवन भर है परेशानी। कोई नहीं, जो भी रहे, चलो जी, बाय बाय, मिलते हैं कुछ देर में। ये पंचर, है ना। पंचर क्या मतलब, रखे रखे हवा निकल जाता। तो सोचे कि नहीं आज चेक करा देते हैं क्या कैसे है। नहीं, हर 2-3 दिन पे हवा निकल जाता है। होगा एकदम ट्यूबलेस में थोड़ा सा पतला वाला हो गया होगा कहीं, है ना। देखो इधर ट्रक का खुल गया चक्का उक्का सब एकदम। यहाँ पे देखो, जैसे ही पानी डालेंगे ना, यही प्लेस इसी से बनाया जाता है, सीधा उसमें घूप करके ही अंदर घुसा दिया जाता है। बस हो गया, ट्यूबलेस टायर रेडी है बन के। वो है स्मार्ट पॉइंट में, तो यहाँ पे हाफ पैंट का जो है ना, ये ससुरी के है तो, लेकिन स्ट्रेचेबल नहीं है, इतना छोटा सा है एकदम, है ना। लेकिन लग भी सही रहा है, ट्रेवल के लिए ज़रूरी तो होगा ही होगा ना। अच्छा, आज तो उस मूड में नहीं आए हुए ने, तो देख लिए हैं, होगा तो आके ट्रायल कर लेंगे, है ना। एक इधर का और एक इस टाइप का लगता है, जीन्स वाला। ये भी हाफ में ही है, सारा का सारा हाफ है। ये तो लग रहा है जापानी टाइप का एकदम। हाँ नहीं, लेकिन चले गए थे माहौल समझने, बगल में आए थे ना, तो थोड़ा सा माहौल क्या कैसे है, नहीं है क्या, सब अभी अपडेट है। जैसे अब मशरूम पहले नहीं रहता था, मशरूम अब यहाँ पे आ गया है ना। तो नहीं कहीं मिलते रहता तो यहाँ पे आ सकते हैं। आइयो राम, गजब है, धूप का झक्कनता और कहे सट रहा है जी एकदम, क्या नज़ारा है एकदम, है ना। क्या धूप है एकदम, मस्त धूप है ना एकदम। चलो जी, चलते हैं अब। अभी जस्ट रेलवे फाटक खुला है एकदम, है ना। कोई चलो ठीक है भाई, फटाफट एकदम पूरा आ गए यहाँ पे, मतलब जस्ट खुला ही है, तभी गाड़ी लोग निकल रहा है एकदम। तो कभी कभी सही भी रहता है एकदम। पता पहले खास ऐसा सिस्टम रहता ना, जैसे गूगल मैप वगैरह में ही, कि जैसे ही अगर ये मैप अगर सेट कर रहे हैं ना, तो पता कर चला देता है एकदम, कम से कम कि हाँ ठीक है फाटक गिरा हुआ। लेकिन वो भी तो नहीं है जब तक फाटक अचानक गिर जाता है, अचानक खुल जाता है ना। तो उसका कुछ ये नहीं है, मान लो घर पे अगर देख करके भी अगर चलते हैं, ठीक है खुला है, आएंगे, आने में जब तक पहुंचेंगे वहाँ पे तब तक बंद हो जाएगा, तो इसका कुछ नहीं कहा जा सकता है। देखो ये ट्रक वाला है भाई, इसी के पीछे पीछे चलते हैं, है ना। देखो 7 का स्पीड चल रहा है, 8 हो गया, 8 हो गया, 8 हो गया, 8 6 हो गया, 5 हो गया, 5 4 हो गया। ऐसा मत तो 2-1 हो जाता। है ना। चलो जी, निकल गए फाइनली। यही रेलवे पुलिया कह रहे हैं, रेलवे फाटक है कि नहीं।
बरसात जो हुआ है ना इधर की, मतलब अब तो नहीं हो रहा है, उधर बीच में खूब हुआ था, इतना ज्यादा हुआ था ना कि हर तरफ हरा एकदम पूरा हो गया। देख रहे, पूरा हरा भरा हो गया, पूरा हरियाली एकदम छा गया एकदम, है ना। जाइए, आपको लेट हो रहा है ना। चलो जी। तो फाइनली खाना पीना सब हो खवा गया एकदम, है कि नहीं। अभी बज रहे हैं 9:30 हो रहे, खा ही पी लिए, उसके बाद अब बैठेंगे अपना काम निपटाने। ढेर सारा काम पड़ा पड़ा है ना, बहुत ज़्यादा काम है, नो डाउट यार। और अभी तक क्या कर रहे थे ये बाद में बताएंगे, अभी क्यों बताएं, है कि नहीं, क्योंकि आप लोग तो लाइक करते नहीं हो, कमेंट करते नहीं हो, वीडियो सिर्फ चुरा चुरा के देख लेते हो भगा भगा करके, है ना। सब पता है मुझे, सब पता है, सब पता है। जीवन तो फाइनली अभी बज गया रात का 11, पता नहीं अब क्यों नींद जैसा एकदम पूरा लग रहा है एकदम, है ना। कोई नहीं, ये भी खुजला रहा है साला, चलते हम सो ही जाते एकदम पूरा, सुबह उठ करके जो बचा हुआ काम उसको निपटाएंगे, उसको करेंगे सुबह उठ करके, है कि नहीं। कोई नहीं, एकदम मेरा आँख बंद नहीं हो रहा है ना। हे कोई, चलो बाय बाय।